लोग, कैसे हो? अपन आज जाएंगे गाड़ी सर्विसिंग कराने फिर से। कुछ खराबी आ गई है तो फिर दिखाना है अपनी गाड़ी को। तो फिर चलते हैं सीधा गैराज में, मिलते हैं अपन। तो चलते हैं अंदर अपन। अनुराग कुछ बताओ, कुछ बताओ, अपने दिल की बात बताओ। अभी कुछ नहीं बताएंगे, जब नेट खुलेगा उसके बाद बताएंगे। अपने दिल की बात बताओ। क्या बीत रहा है? जेब रो रहा है। साले अभी तुम टायर लगवाऊंगा सब बोल रहे हो और जेब रो रहा है। तो महाराणा प्रताप वाले रोड में है, जस्ट भाटिया पेट्रोल पंप के आगे। जैसे कि देख रहे हैं अपन, अपनी गाड़ी खुला है, अभी खुल गई है पूरी, अब बनने के लिए रेडी हो रही है। क्या खराबी है, क्या है वो बताऊंगा। यही तो प्रॉब्लम है। जितना आपकी गाड़ी में जैसे पहले आरटीओ में था उतना कहाँ ले रहे? कम लग रहा है। बार बार गाँव से काम के लिए एक दो महीने करता है। जैसे नॉर्मली चलते टाइम भी स्लो करता हूँ ना, तो गाड़ी गियर मानती नौकरी करती है, गोल करने लगती, फिर गियर कम लेते हैं तब फिर बढ़िया चलती है। हाँ, जैसे गियर बढ़ाते हो तो फिर वही प्रॉब्लम है। अब बंद होने वाला तो एकदम परेशान होता है। थर्ड गियर में फिर हम यानी कि गियर वहाँ से चल जाएगा। हाँ, ये पूरा चलता उनका सब है, इसका फोटो तो सब है, वीडियो सब है। अभी क्या है ना, ये जो मेरे को इसका नहीं आया तो फिर से इसको काट के नहीं आया कि फिर इसमें 1200 सीसी का इंजन है, 3 सिलेंडर। देख रहे हो ना इधर, 2, 3। बनने के बाद जो चलेगा ना रास्ता ऐसा, आवाज तो तगड़ा आता होगा। सुपर बाइक में जो साउंड है, बाइक भाई वो भी हाथ से बनाया हूँ। अब ये फिट होगा, इधर से दिखाता है।
turtle shit. Nobody do it better. All my brothers tryna get some cheddar. We all wanna cut like the shredder. Me and my bros come together for the dope off the orange land. तो अभी गाड़ी अपनी बनी नहीं है भाई, रात हो गई। ये देख सकते हैं पूरी खुली हुई है। अब कल आते हैं फिर कंटिन्यू करते हैं। तो हुआ ये था कि मतलब बाइक ऑलमोस्ट बन ही चुकी थी, मतलब पूरा कंप्लीट हो ही गया था, मतलब पूरा पैकिंग वैकिंग सब फिटिंग वगैरह सब प्रॉपर हुआ था। तो क्या है, जो मतलब स्टार्टिंग जो सेल्फ वो ले नहीं रहा था, तो सेल्फ ले नहीं रहा था तो फिर काफ़ी मतलब ट्राई किया हमने, स्टार्ट नहीं हुई। फिर रात भी हो गया था तो अपन रूम आ गए। तो भाई लोग अपन अभी रूम आ गए हैं और अपनी गाड़ी अभी बनी नहीं है। कल से मतलब कल मॉर्निंग में फिर जाना पड़ेगा अपने को वहाँ बाइक शॉप में। फिर देखते हैं कल क्या हो पाता है, गाड़ी का बनती है नहीं बनती है, फिर बताते हैं आप लोग को क्या हो रहा है।